सो गाइज आज बहुत खुश हूँ मैं क्योंकि मेरा ये जो बज्जिस देख रहे हैं आप लोग ये अंडा ले गया आज। तो पहला मेरा कॉलोनी में पहला अंडा है बोल सकते हैं आप लोग। तो देख रहे हैं मैं बाहर से दिखा रहा हूँ क्योंकि पहली बार है, इसलिए अगर कोई दिक्कत होगा तो बर्ड्स अंडे में नहीं बैठेगा, इसलिए मैं बाहर से ही दिखा रहा हूँ। और ये जो प्यार देख रहे हैं आप लोग इसने अंडे दिया है। तो दोस्तों इस अंडे का फुल अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। और ये नीचे में एक फूट दिया था